अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये देखो खोल दिया। ठीक है, इसका भी ये वाला बैरिंग मांगता है, इसका टेंशनर। ये देख रहे हो, ये इधर से कट गया। ये वो इसकी वजह से ये ख़राब हुआ ना, ये टेंशनर ये है, ये ख़राब हुआ, जाम हो गया ना, उसकी वजह से ये भी कट गया। ये भी देखो अंदर ये बन गया, इधर ये भी है। और ये वाला भी मांगता है, दोनों। ये टेंशनर भी मांगता है, बाहर वाला भी। ये जो है ना, ये मांगता है। इसके अंदर बैरिंग दो आएगा, बैरिंग लगा सकता है, अगर बैरिंग लगा सकता है। बाहर का दो बैरिंग नहीं है, वो लगा सकता है। ठीक है। और कुर्सी भी, ये कुर्सी टूटा हुआ है पूरा। ये देखो पूरा टूटा हुआ कुर्सी, ये देखो बिल्कुल टूटा है। ये देखो, ठीक है। बाद में लीक का काम करेगा तो बता दो। ये देखो लीक है पूरा, इधर ये सारा लीक है। ये देखो, नाउ इज फिनिश। हाँ, अच्छा।